عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، إنه يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ہر قسم کی تعریف، بزرگی اور بڑائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جو آسمان و زمین اور ہم تمام لوگوں کا خالق، مالک، رازق ہے. بے شمار درود و سلام نازل ہو ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ تعالیٰ ساری کائنات کے لیے ہدایت کا چراغ بنا کر بھیجا. محترم بزرگو، دوستو، پیارے بچوں اور اسلامی ماں اور بہنوں، الحمدللہ آج کی تراویح میں 29واں پارہ پڑھا گیا، اور میں نے آج کے درس کے لیے 29ویں پارے کی ایک اہم سورت، سورہ نوح کی ایک آیت کا میں نے انتخاب کیا ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے مخاطب ہو کر انہوں نے کہا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، کہ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم کے نافرمان لوگ، اے میری قوم، تم اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرو. اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، کہ بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے. يُرْسِلُ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، اگر تم اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرو گے تو وہ تم پر موسلہ دھار بارش بھیجے گا، یعنی مسلسل بارش نازل کرے گا. وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْبَالٍ وَبَنِينَ، اور اللہ تعالیٰ تمہیں مال سے بھی، اولاد سے بھی نوازے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، اور تمہارے لیے لہلہاتی ہوئی کھیت اور باغیچے عطا کرے گا، اور اس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. محترم حضرات اور خواتین اسلام، اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام کی تبلیغ اور ان کی دعوت کا ذکر کرتا ہے. نوح علیہ السلام ایک بہت ہی بڑے جلیل القدر پیغمبر گزرے ہیں. انہوں نے اپنی قوم میں 950 سال دعوت و تبلیغ کا کام کیا، لوگوں کو اچھائی کا حکم دیا، برائی سے انہوں نے روکا، اور مختلف طریقے سے قوم کو سمجھانے کی انہوں نے کوشش کی. کبھی آہستہ سے انفرادی طور پر انہیں دعوت دیتے، کبھی بلند آواز سے، کبھی اجتماعی طور پر انہیں دعوت دیتے، کبھی دن میں بلاتے اللہ کی طرف، کبھی رات کے وقت انہیں دعوت دیتے تھے. تو اس طرح مختلف اوقات میں مختلف طریقوں سے اللہ کی عبادت کی طرف انہیں بلاتے تھے، اور ان سے انہوں نے کہا کہ دیکھو، تم جو کچھ تم شرک کر رہے ہو اس سے تم اللہ سے توبہ کر لو، اپنے گناہوں کی مغفرت مانگ لو، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں مال سے بھی نوازے گا، اولاد سے بھی نوازے گا، لہلہاتی کھیت اور باغیچے سے بھی نوازے گا، اور تمہارے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوگی، نہریں بھی اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کرے گا. قرآن مجید اور احادیث صحیحہ کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ چند عبادات کا کثرت سے اہتمام کرنے کا ہمیں حکم دیتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اور احادیث میں چند عبادات کا کثرت سے اس کا اہتمام کرنے کا ہمیں حکم دیتا ہے. تو انہی عبادات میں سے ایک عبادت استغفار ہے، جو اس سورت میں مذکور ہے، جو اس سورت میں ذکر کیا گیا ہے. استغفار، استغفار کہتے ہیں اپنے گناہوں کی مغفرت چاہنا. ہم گناہ کرتے ہیں، غلطیاں کرتے ہیں، ہم خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، ہم غلطیوں کا پتلا ہیں،
तो हमको चाहिए कि हम अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करें, इसी को इस्तिग़फ़ार कहते हैं। तो इस्तिग़फ़ार, तो अल्लाह ताला बहुत सारी इबादतों का हुक्म देता है, उन्हीं इबादतों में से एक अहम इबादत इस्तिग़फ़ार भी है। इस्तिग़फ़ार एक अज़ीम इबादत है और अफ़ज़ल आमाल में से एक अमल है और बाइसे दुखूल जन्नत भी है, जन्नत में दाखिल होने का एक आसान ज़रिया भी है। इस्तिग़फ़ार जहाँ एक इबादत है वहीं बहुत सारे मसाइल का हल भी यही है। बहुत सारे मसाइल जिनका हम सामना कर रहे हैं उन बहुत सारे मसाइल का हल भी यही इस्तिग़फ़ार है। बीमार हैं, बीमारी से परेशान हैं, कर्ज़ के बोझ के तले दबे हुए हैं या और कोई परेशानी में हैं, उलझने हैं, मुश्किलात हैं, तिजारत की वजह से परेशान हैं, कोई भी मसाला हो, सारे मसाइल का हल इस्तिग़फ़ार है कि अल्लाह ताला से हम अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करें, तो इससे सारे मसाइल हल हो सकते हैं। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, ताबईन यानी सहाबा के शागिर्दों को कहते हैं। तो सहाबा के शागिर्द ताबईन में से भी सादातुत ताबईन, सैयदुत ताबईन, बड़े ताबईन में से इनका शुमार होता है सादातुत ताबईन। तो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक आदमी आता है और कहता है कि ऐ इमाम साहब, शादी हो गई लेकिन कई साल हो गए, शादी होकर कई साल हो गए लेकिन अभी तक औलाद नहीं है। तो इमाम साहब से पूछते हैं क्या हल उसका। तो इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, जाओ तुम अल्लाह से कसरत से इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह से मग़फ़िरत मांगो, औलाद हो जाएगी। फिर कुछ मुद्दत बाद एक दूसरा आदमी आता है और वो कहता है कि इमाम साहब, तिजारत में नुकसान हो रहा है, उसका हल क्या है। तो इमाम साहब कहते हैं, जाओ कसरत से इस्तिग़फ़ार करो। फिर कुछ मुद्दत बाद एक तीसरा आदमी आता है और कहने लगता है कि इमाम साहब, खेतियाँ सूख गई हैं, क़हत साली है, बारिश नहीं हो रही है, इसका हल क्या है। तो इमाम साहब कहते हैं, जाओ तुम कसरत से इस्तिग़फ़ार करो। तो उनका शागिर्द जो ये बात ये देख रहा था, तो उन्होंने इमाम साहब से पूछा कि ऐ इमाम साहब, तीन आदमी तीन मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल लेकर आपके सामने हाज़िर हुए और आपने तीनों को एक ही हल बताया है, इसका क्या सबूत है। तो उन्होंने इस जैसी एक आयत का हवाला देकर कहा, देखो मैं अपने जानिब से नहीं कह रहा हूँ, ये ख़ुद अल्लाह ने कुरान मजीद में बयान किया है कि तुम अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करो, अल्लाह ताला युम्दीदुकुम बिअम्वालिन वबनीन, कि अल्लाह ताला तुम्हें औलाद से भी नवाजेगा और माल से भी नवाजेगा, जो तुम कह रहे थे कि तिजारत में नफ़ा नहीं है। और फिर युरसिलुस्समा अलैकुम मिद्रारा, कि अल्लाह ताला तुम्हें बारिश भी अता करेगा। तो इस्तिग़फ़ार की बहुत सारी बरकतें हैं, तो इसलिए ये रमज़ान का महीना इस्तिग़फ़ार का महीना है। तो अभी भी हमारे लिए कुछ लम्हात बाकी हैं, तो हमें चाहिए कि अल्लाह ताला से खूब इस्तिग़फ़ार करने की पूरी पूरी कोशिश करनी चाहिए। इस्तिग़फ़ार ये एक पैगंबराना सिफत है, नेक लोगों की सिफत, नेक लोगों की पहचान है। क़ुरान मजीद पढ़ने से हमें मालूम होता है कि अम्बिया अलैहिस्सलाम से जब कभी उनसे कोई छोटी मोटी गलती हुई तो फौरन अल्लाह ताला से वो इस्तिग़फ़ार करते थे। आदम अलैहिस्सलाम जब उनसे गलती हो गई, जब अल्लाह ने उनसे कहा कि तुम इस दरख्त का फल नहीं खाना, तो बहरहाल उनसे गलती हो गई, तो फौरन उन्होंने अल्लाह ताला से तौबा की, अल्लाह से मग़फ़िरत तलब की। रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इल्लम तग़फ़िर लना। और इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम, उन्होंने एक क़िब्ती को मार दिया और बस घूंसा मारा और वो मर गया, उन्हीं अपनी गलती पर शर्मिंदगी हुई, तो फौरन अल्लाह ताला से दुआ किए कि अल्लाह मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ फरमा। ग़लम तो नफ़सी फ़ग़फ़िली फ़ग़फ़र लह, कि मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, परवरदिगारा मैंने अपने आप पर जुल्म किया है, तो मेरे गुनाह को बख्श दे, तो अल्लाह ताला ने उनके गुनाह को बख्श दिया। इसी तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उन्होंने भी अल्लाह ताला से मग़फ़िरत की दुआ मांगी, रब्बना ग़फ़िली वलिवालिदै। और इसी तरह आज की सूरत जो हम पढ़ रहे थे नूह अलैहिस्सलाम, सूरह नूह, उसमें भी जो है नूह अलैहिस्सलाम अपने लिए और अपने वालिदैन के लिए और जो मोमिन हैं उनके लिए दुआ करते हैं।
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات, کہ میرے گناہوں کو بھی معاف فرما, میرے والدین کی بھی, اور جو لوگ ایمان کی حالت, جو لوگ ایمان مؤمن ہو چکے ہیں تو ان کی بھی مغفرت فرما. تو اس طرح اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنا, استغفار کرنا ایک پیغمبرانہ صفت ہے. تو خصوصاً رمضان کے مہینے میں اس کا ہمیں زیادہ اہتمام کرنا چاہیے, اور عشر اخیرہ جو ابھی ہم کچھ لمحات ابھی بھی باقی ہیں تو ابھی بھی موقع ہے کہ رمضان کا مہینہ آئیں اور ہم اپنے گناہوں سے اللہ سے معافی نہ مانگیں تو یہ بہت بڑا خسارہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں انہ لیغان علی قلبی, کہ لوگوں کبھی کبھی میں اپنے دل کی حالت بدلی ہوئی پاتا ہوں. لیغان علی قلبی, میں کبھی کبھی اپنے دل کی حالت بدلی ہوئی پاتا ہوں. وانی لاستغفر اللہ فی اليوم مئۃ مرہ, تو میں ایک دن میں اللہ سے 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. سبحان اللہ. اور صحابہ کہتے ہیں ایک مرتبہ مجلس میں ہم اللہ کے رسول کے ساتھ بیٹھے تھے تو آپ ہمیشہ استغفار کرتے رہے, تو ہم نے گننا شروع کیا کہ کتنی مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم استغفار کرتے ہیں, تو تقریباً 100 مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرت مانگتے رہے, استغفر اللہ کہتے رہے, استغفار کرتے رہے. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے سارے گناہ معاف کر دیے گئے, اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے گئے, اور اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں آپ کو خوشخبری بھی سنا دیا کہ آپ جنتی ہیں, بلکہ سب سے پہلے جنت کا دروازہ جس کے لیے کھولا جائے گا وہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی. جنت کا جو داروغہ ہوگا جس کا نام ہے رضوان, جب دروازہ کھٹکھٹائے گا تو پوچھے گا کہ آپ کون ہیں, تو کہیں گے کہ محمد, تو وہ داروغہ کہے گا کہ ہاں آپ ہی کے لیے مجھے دروازہ کھولنے کا حکم ہے. تو سبحان اللہ, اتنے سب شرف اور اتنی سب خوشخبریاں ہونے کے باوجود کس قدر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے تھے, ہم اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. اور ہم غلطیوں کا پتلا ہیں, خطا کار ہیں, سیاہ کار ہیں, ہر وقت ہر لمحہ صبح و شام ہر وقت ہم سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں, ہم گناہ کرتے رہتے ہیں, آنکھ سے گناہ کرتے ہیں, کانوں سے گناہ کرتے ہیں, ہاتھوں سے گناہ کرتے ہیں, لیکن پھر بھی ہم اللہ سے استغفار بہت کم کر رہے ہیں. تو استغفار اللہ سے زیادہ کرنا چاہیے, جس قدر ہم اللہ سے استغفار کریں گے اسی قدر ہم اللہ سے قریب ہوں گے, اور دنیا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی سے ہم کنار ہوں گے. اور جتنے مسائل آج ہم سامنا کر رہے ہیں وہ سارے مسائل سے نکلنے کا راستہ اللہ تعالیٰ ہمیں پیدا کرے گا, چاہے وہ فقیری ہو, غربت ہو, فقر و فاقہ ہو, بیماری ہو, یا کوئی بھی پریشانی ہو, ان سارے پریشانیوں سے نکلنے کا ایک آسان راستہ یہ ہے کہ ہم کثرت سے اللہ تعالیٰ کا استغفار کرنا چاہیے. یہی نہیں, جب ہم اللہ تعالیٰ کا استغفار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا عذاب بھی نہیں آئے گا. قرآن مجید میں سورہ انفال میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے نبی, کسی بھی قوم کو اللہ تعالیٰ اس وقت تک عذاب نہیں دے گا جب تک کہ آپ اس قوم میں موجود ہوں, اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کسی بھی قوم کو اس وقت تک عذاب نہیں دے گا جب تک کہ وہ استغفار کر رہے ہوں. تو مطلب یہ ہے کہ دو چیزیں عذاب کو ٹال دیتی ہیں, ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود, جب تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقی رہیں گے اس وقت تک عذاب نہیں آئے گا, اور دوسری چیز جب تک لوگ اللہ سے استغفار کرتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آئے گا. تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ پہلی چیز تو اب نہیں رہی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمارے درمیان اب نہیں رہے, لیکن ایک ضمانت ابھی بھی باقی ہے اور وہ ہے استغفار. تو ہم جب تک ہم استغفار کرتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب بھی ہم تک نہیں پہنچے گا. کتنی بڑی سعادت کی بات ہے, عذاب سے ہم محفوظ رہیں گے. یہی نہیں, اللہ تعالیٰ استغفار کرنے کو بہت پسند کرتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے
कि हम गलती अभी हमसे अगर गलती हो जाती है और फिर हम उस गलती पर हम शर्मिंदा होते हैं और फिर हम अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं, अल्लाह की तरफ हम पलटते हैं, अल्लाह से हम इस्तिग़फ़ार करते हैं, तो अल्लाह ताला इससे बहुत खुश होता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, मन यअमल सुअन औ यज़लिम नफ़सहु थुम्मा यस्तग़फिरिल्लाह इजिदिल्लाह ग़फूरर रहीम, कि अल्लाह ताला फरमाता है जो आदमी कोई गुनाह करता है या अपने आप पर जुल्म करता है और फिर अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करता है तो वो ज़रूर अल्लाह ताला को बख्शने वाला, माफ़ करने वाला पाएगा। तो मतलब ये है कि जैसे ही गुनाह हो और उस गुनाह पर शर्मिंदगी हो और फिर फौरन अल्लाह ताला से हम तौबा करते हैं, इस्तिग़फ़ार करते हैं, तो अल्लाह ताला हमारे गुनाह को माफ़ कर देता है और वो बहुत खुश होता है। हदीस में आता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बंदा जब गुनाह करके अल्लाह से जब तौबा करता है, सच्ची तौबा करता है, इस्तिग़फ़ार करता है, तो कैसे खुश होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मिसाल देकर समझाते हैं कि एक आदमी सफ़र करता है, ऊंट पर सफ़र करता है, बहुत लंबा सफ़र है, तो उस सफ़र के लिए उसे ज़्यादा राह की ज़रूरत है, खाने पीने की चीज़ों की ज़रूरत है, तो वो सारे खाने पीने की चीज़ों को ऊंट की पीठ पर लाद कर वो सफ़र पर निकलता है, दूर दराज मकाम की तरफ सफ़र करते जाता है, सफ़र करते जाता है, एक छटियल मैदान, एक सहरा में जाकर थक जाता है, बहुत निढाल कमज़ोर हो जाता है और उसे नींद और कुछ आराम की ज़रूरत होती है, तो वो थोड़ी देर के लिए किसी पेड़ के पास या कुछ दरख्त के पास आराम करने के लिए लेट जाता है और फिर उस उठकर देखता है कि अचानक उसका ऊंट गायब है, अपने पूरे सामान के साथ उसका ऊंट गायब है। तो वो आदमी इधर उधर देखता है, यहाँ देखता है, उधर देखता है, लेकिन कहीं भी उसका ऊंट नज़र नहीं आता है। अब उसको यकीन हो जाता है कि अब बस मेरा ठिकाना यही है, अब मेरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात हैं, क्योंकि इस छटियल मैदान में, इस सहरा में जहाँ ना कोई परिंद चरिंद कुछ भी नहीं, अब खाने के कोई सामान भी नहीं है, कोई मदद करने वाला आदमी भी नहीं, बस उसका हाल क्या होगा, उसका अंजाम क्या होगा, यही सोचकर वो अफसोस में रहता है, गम और परेशानी में रहता है। अचानक देखता है कि उसका ऊंट पूरे सामान के साथ उसकी तरफ आते हुए देखता है, बेइंतहा खुश होता है, बेइंतहा खुश होता है और खुश होकर कहता है, अंत अब्दी व अना रब्बुक, अल्लाह की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि अल्लाह तू मेरा बंदा है और मैं तेरा रब हूँ। फ़र्त मसरत, यानी इंतहाई खुशी में ये कहना था, उसको ये कहना चाहिए था तू मेरा रब है और मैं तेरा बंदा हूँ, ये कहने के बजाय खुशी में कभी कभी इंसान कुछ बोलना चाहता है, कुछ और बोल देता है, तो इस तरह वो खुशी के आलम में उसने जुमले ही को बदल दिया। तो अल्लाह ताला, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, लल्लाहु अशद्दु फरहन, अल्लाह ताला इस बंदे से भी ज़्यादा खुश होता है कि जब कोई बंदा गुनाह करता है और अल्लाह उसे इस्तिग़फ़ार करता है तो अल्लाह इससे भी ज़्यादा खुश होता है। तो मुहतरम भाइयों और मेरी इस्लामी माँ और बहनों, ये रमज़ान अभी जो कुछ लम्हात बाकी हैं, हम अपने गुनाहों को याद करें कि क्या क्या गुनाहें हमसे सरज़द हुए हैं, तो हमसे जो जो गुनाह सरज़द हुए हैं उनको याद करें और उनसे सच्चे तौर पर, सच्चे दिल से, इखलास के साथ अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करने की कोशिश करें, अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करें। यह रमज़ान सुनहरा मौका है और जिस गलती से हम तौबा करते हैं फिर दोबारा हम उसकी तरफ नहीं जाना चाहिए, इस आज़म के साथ, इस पक्के इरादा, पुख्ता इरादा के साथ हम अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करें तो यकीनन हमारे लिए एक बहुत ही, ये रमज़ान बहुत ही सआदत का महीना होगा। अगर रमज़ान का महीना आता है और हम अल्लाह से इस्तिग़फ़ार नहीं करते हैं तो ये बहुत बड़ा ख़सारा है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में उन मोमिन बंदों की तारीफ़ करता है जो इस्तिग़फ़ार करते हैं, जब उनसे कोई गुनाह हो जाता है तो फौरन अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ज़करुल्लाह फ़स्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम, कि मोमिन बंदे वो हैं जब वो कोई गुनाह करते हैं या अपने आप पर जुल्म करते हैं, ज़करुल्लाह, वो अल्लाह ताला को याद करते हैं, फ़स्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम, अपने गुनाहों की मग़फ़िरत अल्लाह से मांगते हैं। तो इसीलिए ये सुनहरा मौका है
सुनहरा वक्त है, अभी भी कुछ लम्हात बाकी हैं, तो हमको चाहिए कि अल्लाह ताला से हम ज़्यादा से ज़्यादा हम इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए। इसी तरह किन किन के लिए हम इस्तिग़फ़ार करना चाहिए? सबसे पहले अपने लिए इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। हम जो कुछ गुनाह किए हैं उन सारे गुनाहों को याद करके अल्लाह से हम मग़फ़िरत मांगना चाहिए, और फिर उसके बाद अपने वालिदैन के लिए भी मग़फ़िरत की दुआ करते रहने चाहिए, ख़ुसूसन वो वालिदैन जो फ़ौत शुदा हैं उनके लिए भी मांगना चाहिए। उसका इतना बड़ा फ़ायदा ये होगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फ़ौत शुदा वालिदैन के लिए जब उनकी नेक औलाद दुआ करती है तो अल्लाह ताला उन फ़ौत शुदा वालिदैन के दर्जात को बुलंद करते जाता है, बुलंद करते जाता है, बुलंद करते जाता है, यहाँ तक कि क़ियामत में जब अल्लाह ताला उन्हें ऊंचा मकाम उन्हें अता करेगा तो वो वालिदैन हैरान और परेशान होकर पूछेंगे कि ऐ अल्लाह, हम तो इस कदर अमल नहीं किए थे, ये आला दर्जा, ये आला मकाम हमें कैसे मिला? तो अल्लाह ताला कहेगा लिस्तिग़फ़ारी वलदिक, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारी औलाद के इस्तिग़फ़ार की वजह से तुम्हें ये बुलंद मकाम मिला है, तुम्हें ये बुलंद रुतबा मिला है। तो इसीलिए जब हम अपने लिए दुआ करते हैं तो अपने वालिदैन की मग़फ़िरत के लिए भी दुआ करनी चाहिए, और सारे मोमिनों के लिए भी करनी चाहिए, और ख़ुसूसन जो लोग गुज़र चुके हैं, इंतकाल हो चुके हैं, जो तौहीद पर जिनका इंतकाल हुआ है, उन सब के लिए सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम, ताबईन। कुरान मजीद में सूरह हश्र में एक आयत भी है, रब्बना ग़फ़िर लना वलइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिलईमान, कि अल्लाह ताला हमें दुआ सिखाता है कि तुम ये दुआ क्या करो कि रब्बना ग़फ़िर लना, कि अल्लाह तो हमारे गुनाहों को भी माफ़ फरमा, वली इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिलईमान, और हमारे उन भाइयों की गुनाहों को भी तो माफ़ फरमा जो हमसे पहले गुजर चुके हैं, यानी सहाबा ताबईन नेक लोग, तो हम इनके लिए भी मग़फ़िरत की दुआ करते रहने चाहिए। अब इस्तिग़फ़ार कैसे करना चाहिए? इस्तिग़फ़ार जो हम कहते हैं, इस्तिग़फ़ार जैसा कि मैंने कहा, इसका मतलब ये है कि अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना, बख्शिश तलब करना, इसी को हम इस्तिग़फ़ार कहते हैं। आप सिर्फ अगर ये कहें तो भी काफ़ी है, अल्लाहुम्मग़फ़िरली, अल्लाहुम्मग़फ़िरली, अगर आप ये कहते हैं तो ये भी काफ़ी है। इसी तरह अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह कहते हैं तो ये भी काफ़ी है, लेकिन सिर्फ ज़बान से कहना काफ़ी नहीं है। अस्तग़फ़िरुल्लाह आप कहते हैं तो उसके साथ साथ अपने गुनाहों का भी एहसास हमें होना चाहिए। आप जब अस्तग़फ़िरुल्लाह कहते हैं, आपके गुनाहों की फहरिस्त, आपके गुनाहों की जो लिस्ट है, वो फहरिस्त है, वो आपकी आंखों के सामने होने चाहिए। हाँ, कि मैं फ़ला दिन नमाज में कोताही की, हाँ मैंने फ़ला दिन वो चीज़ देखी जो मुझे नहीं देखनी चाहिए थी, हाँ मैंने उस आदमी पर जुल्म किया है। तो इस तरह अपने गुनाहों की तस्वीर हमारे सामने होनी चाहिए, और उसके साथ साथ हम अस्तग़फ़िरुल्लाह कहते रहना चाहिए। तो बाज़ लोग ऐसे होते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह तो कहते हैं लेकिन इधर उधर की बातों में भी मशगूल रहते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह कहेंगे फिर ये भी कहेंगे वो भी करेंगे, तो ऐसा नहीं। ज़बान से अगर आप अस्तग़फ़िरुल्लाह कहते हैं तो दिल में भी उसका एहसास होना चाहिए कि मैंने ये गुनाह किया हूँ। इसीलिए इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह कहते हैं इस्तग़फ़ारुना यहताजु इलल इस्तग़फ़ार, कि हम जो इस्तग़फ़ार करते हैं वो भी ऐसा इस्तग़फ़ार है कि उससे भी इस्तग़फ़ार करने की ज़रूरत है, उससे भी अल्लाह से हम माफ़ी मांगना है। कि हम इस्तग़फ़ार तो करते हैं लेकिन जो सच्चा, जो इखलास होनी चाहिए, जो सच्ची नीयत होनी चाहिए, वो सब नहीं है। दिल के एहसास के बग़ैर, शर्मिंदगी के बग़ैर अल्लाह से हम मांगते हैं, तो ऐसा नहीं। अस्तग़फ़िरुल्लाह भी कहें और साथ ही साथ दिल में नदामत भी हो, शर्मिंदगी भी हो कि हमसे ऐसे ये गुनाहें हो चुके हैं, आइंदा इस तरह हम गुनाह नहीं करेंगे, इस एहसास के साथ हम अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह हम कहते रहने चाहिए। चलते फिरते, उठते बैठते हम इस्तग़फ़ार करते रहना चाहिए। औरतें भी घर में जब भी हों या जब भी फुर्सत के अवकात हों तो पकाते वक्त या घर में रहते वक्त इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए। इस्तिग़फ़ार की बहुत बरकत है, बहुत बरकत है, ये एक इबादत भी है और सारे मसाइल का हल भी है, तो इसीलिए हम इससे बेनियाज नहीं होने चाहिए। इसी तरह कुछ दुआएँ हैं जिनका भी हम एहतमाम कर सकते हैं और वो भी बहुत अहम दुआ हैं। उन्हीं में से एक दुआ ये है सैयदुल इस्तिग़फ़ार, बहुत मशहूर दुआ है, अगर से कि कुछ लंबी दुआ है लेकिन कुछ दिनों तक अगर हम उसको देख कर पढ़ते रहेंगे तो इंशाअल्लाह खुद ब खुद वो दुआ हमें याद हो जाएगी। और वो दुआ की बड़ी फजीलत है,
फजीलत यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स सैयदुल इस्तिग़फ़ार सुबह के वक्त पढ़ता है और शाम के वक्त से पहले अगर उसका इंतकाल हो जाता है तो वो सीधे जन्नत में चले जाएगा। और शाम के वक्त पढ़ता है पूरे यकीन के साथ, सुबह होने से पहले अगर उसका इंतकाल हो जाए तो वो जन्नत में चले जाएगा। कितनी बड़ी फजीलत है। और दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा अंता रब्बी, ऐ अल्लाह तू मेरा परवरदिगार है। ला इलाहा इल्ला अंत, तेरे अलावा कोई माबूद बरहक नहीं। खलकतनी, तूने मुझे पैदा किया है। व अना अब्दुक, और मैं तेरा बंदा हूँ। व अना अला अहदिका व वअदिका मस्ततात, और मैंने जो तुझसे वादा किया है मैं उस पर हत्तल मकदूर, अपनी ताकत के मुताबिक मैं उस वादे पर कायम हूँ। व अना अला अहदिका व वअदिका मस्ततात, अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअत, मैंने जो कुछ गुनाह किया है उसके शर से मैं तुझसे पनाह मांगता हूँ, उसकी बुराई से मैं तुझसे पनाह मांगता हूँ। अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअत, अबूउलका बिनिअमतिका अलैय, और जो कुछ तूने मुझे, जिन जिन नियामतों से तूने मुझे नवाजा है मैं उसका एतराफ़ करता हूँ। अबूउलका बिनिअमतिका अलैय व अबूउ बिदंबी, और मैं अपने गुनाहों का एतराफ़ भी करता हूँ। फ़ग़फ़िरली, तू मुझे माफ़ फरमा। फ़इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्ला अंत, तेरे अलावा कोई गुनाहों का बख्शने वाला नहीं। देखिए इतनी प्यारी दुआ है, इसका हम ज़रूर एहतमाम करना चाहिए। हर सुबह शाम जब भी हम फजर की नमाज़ पढ़ते हैं तो कुछ देर बैठकर, एक मिनट या दो मिनट ये दुआ पढ़कर हमें निकलना चाहिए। तो इस तरह हम, इसी तरह एक और दुआ भी है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, यानी अल्लाह के रसूल कहते हैं कि जो शख्स ये दुआ पढ़ेगा, ये दुआ पढ़कर इस्तिग़फ़ार करेगा तो अल्लाह ताला उसके गुनाह को माफ़ कर देगा, अगरचे कि वो जंग के मैदान से पीठ फेर कर भागा भी हो, यानी जंग के मैदान से भाग गया हो। जंग के मैदान छोड़कर भागना ये भी एक कबीरा गुनाह है, अगर ये भी अगर किया है तब भी अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देगा। देखिए छोटी सी दुआ है, इसको भी हम याद करें और इसको भी हम पढ़ने की कोशिश करें। बहरहाल रमज़ान का महीना ये हमसे रुखसत होने वाला है तो कुछ लम्हात बाकी हैं, तो इन बाकी लम्हात में हम अपने गुनाहों को याद करें और इस रमज़ान के महीने में हम अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करें। और फिर इस रमज़ान के बाद हमारी ज़िंदगी की एक नई किताब शुरू होनी चाहिए, जो गलतियां, जो गुनाह हम अभी करते रहे हैं इसके बाद वो गलतियां नहीं होनी चाहिए। अब हम इस्तिग़फ़ार करके अपने सारे गुनाहों को पाक कर देना चाहिए। तो इंशाल्लाह जब हम इस्तिग़फ़ार करेंगे तो अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को भी पाक कर देगा और हमारे सारे मसाइल को भी अल्लाह ताला हल कर देगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला कहने वाले को भी और सुनने वाले को भी इस्तिग़फ़ार करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। आमीन। वाख़िरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।